Hello students, so in today's class we will be studying about the C++ classes and objects. And before this we have gone through the topics of structures in C++, OOPs features and the structure of a basic C++ program. So let us start with the classes and objects. So what is a class? A class is a user-defined data type that we can use in our program, and it works as an object constructor or a blueprint. So it is a user defined data type. That means ye jo bhi code likh raha, jo bhi programmer hai, it is created by that programmer. And in every class we are having some data functions, member functions and data members. So data members kya hota hai, jaise int x, int y, int z. These are the variables, or we can take any of the data types. So ये सब होता है data members. And what are member functions? These are the similar functions which we use in C, but are constructed inside the C++ class. तो जैसे एक example हम लेते हैं कि अगर एक car है, और we can say that there is a bike and we are having brakes in it, accelerator, क्लच एंड मैनी मोर थिंग्स. एंड दीज आर डेटा मेम्बर्स. क्लच है, एक्सलेटर है, गेयर है, उसका अलग अलग प्रॉपर्टीज होगा. एंड द मेम्बर फंक्शंस आर अप्लाइंग ब्रेक और एक्सलेटिंग द क्लच. तो ये सब जो हो गया, सो उसके मेम्बर फंक्शंस हो गए. लेट अस सी दैट एवरी थिंग इन सी प्लस प्लस इज एसोसिएटेड विथ क्लासेज एंड ऑब्जेक्ट्स अलॉन्ग विथ इट्स एट्रीब्यूट्स एंड मेथड्स. ये एट्रीब्यूट्स एंड मेथड्स क्या होता है? एट्रीब्यूट्स है data members and methods are the member functions. For example, in real life a car is an object and the car has attributes such as weight, color, ye sab hota, and methods such as drive, brake apply karna, drive karna. So these are the member functions. Inka kuch kuch properties hota hai, wo hum aage dekh lenge. And attributes and methods are basically variables and functions. These are variables and functions that belongs to the class, and these are often referred to as class members. So what are class members? The class members are basically the member functions and the variables or data members which are which belongs to a class. So let us see how we have to create a class. So class create kaise kiya jata hai? First of all we need a keyword known as class. We use a keyword known as class for creating a C++ class. So सबसे पहले देखिए क्या होता है कि we use class and any of the class name XYZ. We can say that we can also use class BCA. Class BCA, this is also a class. And under that we यहाँ पे bracket open होता है and bracket close होता है with semicolon, ended with semicolon. And inside that class we will declare many types of data members or data types, we can say that. So there is int, my number, string, my string. Also we can also define here member functions, some member functions such as void, add. Is example mein nahi hai, but we can add void, add. Ye void add naam ka koi function ek hum bana ke isme declare kar sakte hain. To let us see ये वर्क कैसे करता है. सो द क्लास कीवर्ड इज़ यूज टू क्रिएट अ क्लास कॉल्ड माई क्लास. क्लास कीवर्ड इज़ वेरी नेसेसरी. द पब्लिक कीवर्ड इज़ एन एक्सेस स्पेसिफायर. एक्सेस स्पेसिफायर हम लोग नेक्स्ट अभी इसी लेक्चर में पढ़ेंगे व्हाट आर द एक्सेस स्पेसिफायर्स, वो क्या करता है. बट एक वेरी स्मॉल डेफिनेशन उसका ये है कि इट गिव्स इट स्पेसिफाइज दैट मेम्बर्स इंक्लूडिंग एट्रीब्यूट्स एंड मेथड्स ऑफ द क्लास आर एक्सेसिबल फ्रॉम आउटसाइड ऑफ द क्लास. सो आउटसाइड ऑफ द क्लास मतलब कि अगर किसी एक क्लास में इंट माई नंबर यहाँ पर हम लोग डिक्लेयर किए हुए, तो क्या ये दूसरे क्लास में एक्सेसिबल है या नहीं है, वो डिफाइन करता है एक्सेस स्पेसिफायर्स. सो इनसाइड द क्लास देर इज़ एन इंटीजर वेरिएबल माई नम एंड अ स्ट्रिंग वेरिएबल माई स्ट्रिंग. माई नम एंड माई स्ट्रिंग. सो वेन वेरिएबल्स आर डिक्लेयर्ड विद द क्लास दे आर कॉल्ड एट्रीब्यूट्स. एट्रीब्यूट्स कहलाते हैं. एंड एट लास्ट एंड द क्लास डेफिनेशन विल एंड विथ अ सेमी कोलोन. एक टर्मिनेटर सेमी कोलोन के साथ ये एंड होता है. सो लेट अस सी कि क्लास बनाने के बाद अगर किसी क्लास को कॉल करना है तो वी नीड एन ऑब्जेक्ट. सो
So what are the functions of object and how an object is being created, we can see in this slide. So in C++, an object is created from a class, and we have already created the class in the previous slide known as my class. And let us create any object. So to create the object of my class, specify the class name followed by the object name. So my class example, jaise last time logon ne banaya my class abc, तो ये क्या हो गया, माई क्लास टाइप का एक ए बी सी ऑब्जेक्ट बन गया, क्रिएट हो गया. तो टू एक्सेस द क्लास एट्रीब्यूट्स माई नम एंड माई स्ट्रिंग यूज द डॉट सिंटैक्स. तो अब ये माई क्लास का एक एट्रीब्यूट ए बी सी बना हुआ है. अब ए बी सी से जो दो इंट नम था और स्ट्रिंग माई स्ट्रिंग था, ये दो को कॉल करा तो हम क्या करते हैं, ए बी सी डॉट डॉट ऑपरेटर यहाँ होता है डॉट माई नम. Also we can write that abc dot my string. So ये method होता है use करने का. So let us see with an example. So यहाँ पर देखिए class declare हो गया. We have seen this in the previous slide. So inside the int main, what we have to do is first of all we have to write the name of the class, then followed by a space and writing a object name. So my class and space and my object. तो ये my object नाम का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट हो गया जो किस क्लास का है, my class का. These all are the comment line statements which are written in green and with comment lines. So my object dot my num equal to -15. यहाँ पर क्या किया गया, my object, ये object dot ये variable का नाम. तो किसी भी object, my object, object डॉट वेरिएबल का नाम माई नम. अब माई नम यूज़ किए, अब यहाँ पे हम कोई भी वैल्यू 5, 10, 15 कुछ भी डिफाइन कर सकते हैं. तो अब माई ऑब्जेक्ट डॉट माई नम में वैल्यू कितना आ गया, 15. सो लेट अस प्रिंट ऑल द वैल्यूज. तो अब जैसे हमें पता है कि सी आउट से प्रिंट होता है, तो सी आउट करके माई ऑब्जेक्ट डॉट वैल्यू का वैल्यू प्रिंट कर देते हैं. तो ऐसे ही ये दिस वॉज द मेथड फॉर क्रिएटिंग अ क्लास एंड डिफाइनिंग डेटा मेम्बर्स एंड मेम्बर फंक्शंस. So let us move on to the access control in C++. So access control कितने तरह का होता है, access modifiers in C++ class defines the access control rules, and C++ has three new keyword introduced which are public, private and protected. तो ये क्या क्या होता है, ये तीन access specifiers होते हैं जिन्हें हम बोलते हैं. So let us see one by one. So these access modifiers are used to set boundaries for availability of members of class एंड बी इट डेटा मेम्बर्स और मेम्बर फंक्शन. तो अगर डेटा मेम्बर हो या मेम्बर फंक्शन हो, दोनों को हम एक्सेस स्पेसिफायर के अंडर पे डिफाइन कर सकते हैं. एंड एक्सेस मॉडिफायर्स इन द प्रोग्राम आर फॉलोड बाई ए कोलोन. तो कोलोन कैसे होता है, पब्लिक, अगर पब्लिक हो गया देन वी कैन राइट दिस कोलोन, एंड देन वी हैव टू स्पेसिफाई इंट एक्स और वर्ड एड दैट इज़ अ मेम्बर फंक्शन. तो ऐसा करके हम लोग डेटा मेंबर्स और मेंबर फंक्शन डिफाइन करते हैं. यू कैन आइदर यूज़ 1, 2 और ऑल थ्री मॉडिफायर्स इन द सेम क्लास टू सेट द बाउंड्रीज. सो क्या होता है कि इनसाइड अ क्लास वी कैन यूज़ एनी ऑफ द थ्री और वी कैन यूज़ ऑल द थ्री एक्सेस स्पेसिफायर इनसाइड अ सिंगल क्लास. तो लेट अस मूव ऑन टू सी द फर्स्ट एक्सेस स्पेसिफायर विच इज़ पब्लिक एक्सेस मॉडिफायर और स्पेसिफायर इन C++. So public means all the class members declared under public will be available to everyone. मतलब इस क्लास के अंदर जितने भी डेटा मेम्बर्स, जैसे ये डेटा मेम्बर x है एंड द मेम्बर फंक्शन डिस्प्ले है, तो ये डिस्प्ले एंड x आर एक्सेसिबल टू एनी ऑफ द क्लास आउटसाइड दिस क्लास. मतलब इस क्लास के बाहर किसी भी फंक्शन में या क्लास में इसे कॉल कर सकते हैं. सो द डेटा मेम्बर्स एंड मेम्बर फंक्शन डिक्लेयर पब्लिक कैन बी एक्सेस्ड, ये इंपॉर्टेंट लाइन है, कैन बी एक्सेस्ड बाई अदर क्लासेज टू, हैंस देयर आर चांसेज दैट दे माइट चेंज देम. सो क्या होता है कि अगर किसी भी चीज़ को हम एक्सेस कर सकते हैं तो उसको अपडेट भी कर सकते हैं. तो ये वाला एक डिसएडवांटेज है पब्लिक का, कि अगर इफ क्लास इज हैविंग एनी डेटा मेम्बर्स दैन द अनदर क्लास और द मेम्बर फंक्शन कैन ऑल्सो चेंज दैट वेरिएबल. सो द की मेम्बर्स मस्ट नॉट बी डिक्लेयर पब्लिक. तो जो भी इम्पॉर्टेंट जितने भी डेटाज होते हैं वो हम पब्लिक कभी भी नहीं करते हैं. सो देर आर टू मोर एक्सेस स्पेसिफायर दैट आर प्राइवेट एंड प्रोटेक्टेड. सो वी विल स्टडी इन दिस कंटिन्यूइंग लेक्चर.
So stay tuned till that. Thank you.